Hello everybody, this is me Amar Jaju and once again I welcome you to India Fights Addiction, which is an initiative by Nation X Foundation to raise the important issue of addiction and create awareness about it. We have with us Mr. Vivek Daga yet again on this episode. Now in the earlier episodes we spoke about how he got addicted to alcohol, then in the next episode we spoke about how he got out of it. Today we are going to talk about rehabilitation, which is a very important step when you talk about addiction and coming out of it. So welcome once again. Hi Amar. Once again, I thank the Nation X Foundation for taking this initiative. See, we talked about how alcohol changed my life and what was my moment of realization. Today, I would also talk about rehabilitation. Rehabilitation means to restore someone's life into his original self, what it was there before he got trapped into addiction. That exactly is rehabilitation. Rehabilitate. You have to strive that that particular human being who is in this trapped situation gets out of the trap, is able to establish himself again, restore his dignity and go back to his house, to go back to his habitat, to go back from where he came and establish his reputation, his family, relationships, his life altogether again. It's very complex. It's not that simple. The process is detoxification, making the human being understand the value of life, value of things that he has, to make him understand that life can be beautiful without alcohol. That is what is rehabilitation. Alcohol chhodwana is not rehabilitation. That is just abstinence. Unfortunately, in India, no rehabilitation center strives to restore you back to normalcy. They are all money-mongering businesses. Government regulation or any kind of a system is not there. And if it is there, it is inactive. There is a Rehabilitation Council of India. There is Social Justice and Ministry of Social Justice and Empowerment. There is police. There is the Home Ministry. Everything is there. But there's no enforcement. There's no enforcement of the law. Are rehabilitation centers are a area of human abuse. It is ghastly. I myself was locked in a room for 28 days without sunlight. Why? That's rehabilitation. I was given food. मैं अगर मंदिर में बाहर बैठ के भिखारी की तरह अगर खाना खाऊं तो मुझे बेटर खाना मिल जाए. मुझे पानी में दाल मिक्स करके दी जाती थी, दो गंदे काले पाव, दैट वॉज ब्रेकफास्ट. एंड माई फादर वॉज पेइंग थ्रू द नोज. सो ना पौष्टिक आहार है, ना कोई सभ्यता है. मैं अगर नॉर्मल घर में जैसे रहता हूँ, जो भी स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी से आता हूँ, मुझे बेसिक तो दो. एंड देन अब्यूजेस, देयर आर umpteen number of videos already there on YouTube where which I've shared with you, where various abuses of children have been done. I'm not saying that all the rehab centers are like that, but there are extremely few which are having some program or some level of human touch. Un rehab centers mein jo ek decent level pe hai, wahan pe ek upper strata of family ka beta या एक इवन मिडिल क्लास का जाने के लिए रेडी नहीं होता है. क्यों? क्योंकि फैसिलिटीज आर नॉट देयर. तो वन ऑफ द रिहैब सेंटर्स व्हिच आई एम टॉकिंग अबाउट इज कृपा फाउंडेशन. दे डोंट हैव फंडिंग. डॉर्मेटरी लिविंग है, कॉमन टॉयलेट्स हैं, यू हैव टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स लाइक क्लीनिंग द टॉयलेट्स ऑन व्हिच आई एम नॉट यूज्ड टू इट. बट they can't afford it. Though that rehabilitation center is one of the finest in India, but it only aap samjhi lower middle and lower strata of the society ke liye hai. Fantastic work is being done by Father Joe Pereira, who is a Padma Shri holder. He has 40 centers in India, more than that.
and affiliated centers abroad. Under him, more than 70,000 patients have been taken under his organization. He's doing some amazing work. But when I went there, it was a shock to me because the living conditions were very different than the one I was used to. मैं अपने डेली लाइफ को नेविगेट करने के लिए ही मुझे तकलीफ हो रही थी, तो मैं रिहैबिलिटेट, सेल्फ इंट्रोस्पेक्ट, गोइंग ऑन अ स्पिरिचुअल पाथ का सोचूंगा ही नहीं, क्योंकि मुझे तो डेली मेरे सुबह से उठ करके शाम तक के मेरे लिए इट वॉज मिजरेबल. येट आई वॉज लकी दैट सिंस माई फादर वॉज कनेक्टेड विद फादर जो परेरा, आई वॉज स्टिल गिवन सम प्रिविलेजेस. तो मैं वहाँ 3 महीने के लिए था, इन विच I benefited. The beautiful part about Father Joe is that he gave me love. Now he's one man. One man, what is he, how much he can do? And kitne log ko wo ek saath dekh sakte hain? Main privileged tha, to he took me under his banner. He was my personal counselor. But how many counselees he can take? तो मेरे को उनके साथ में हफ्ता में 1 घंटा 2 घंटा मिलता था, उसमें मुझे क्या होगा, कैसे होगा रिहैबिलिटेशन. आई बेनिफिटेड अ लॉट फ्रॉम कृपा एंड कृपा हैज बीन वेरी वेरी गुड टू मी. बट दैट इज वन ऑर्गेनाइजेशन इन दिस एंटायर कंट्री, जस्ट वन ऑर्गेनाइजेशन. मुक्तांगन ऑल्सो डज अ लॉट ऑफ गुड वर्क विच इज इन पूना, बट अगेन ये 1-2 ऑर्गेनाइजेशन हैं. Balance all, and I'm making it very clear, all are money-making activities. All. You are abused. You are tied up. Your family is told lies. You pay them through their nose. आपको मैंने एक paper cutting भेजी थी about that Yusuf Merchant, जिसके पीछे sexual atrocities के charges लगे हैं. कहाँ तक के वो सही है मुझे नहीं मालूम है, that the police is investigating. But it is a big thing. I mean. Yes, somebody as Dr. Yusuf Merchant, he was known as the guru of rehabilitation. And I have seen it with my own eyes in some rehab centers where sexual atrocities have taken place. I have been myself been subject to certain problems. Further going into detailing, mere ko bandh ke rakha gaya, mujhe cricket bat se mara gaya. मैं आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ, मैं भागा कैसे. आप रिहैबिलिटेशन सेंटर से भागे आप? हाँ, आई वॉज पुट इन अ रिहैबिलिटेशन सेंटर विच आई डिडंट नो, क्योंकि मैं रात को जब नशे में था, समबडी पुट अ इंजेक्शन इनसाइड मी एंड द नेक्स्ट डे मॉर्निंग आई वॉज इन अ लॉक्ड अप एरिया इन अ रूम. आई डिडंट नो वेयर द हेल आई वॉज, आई डिडंट इवन नो विच सिटी आई एम इन, आई डिडंट इवन नो द टाउन. फॉर 28 डेज आई वॉज केप्ट इन डार्कनेस. After that, when I started creating rakkas and I started naming my father's name and the lineage that I come from, and I created a lot of Allah, the owner came and he said, I think so you can go out and have a haircut and this thing. I said, haircut? I said, what, I have to go to my house? You make me talk to my father? Do you know that was the same day that Kasturjan ji ka yahan pe celebration ho raha tha, 100th डेथ एनिवर्सरी उनकी मनाई जा रही थी. मैं वो अटेंड नहीं कर पाया, इट वॉज एब्सर्ड. तो ही टोल्ड मी, अच्छा ठीक है, आपको कितने पैसे लगेंगे? मैं बोला आई डोंट नो, कोई सलोन में जाना है मुझे, 1,000-1,500 रुपये लगे. बोला 1,000-1,500 रुपये? बोला या. तो ही सेड ओके ओके, ये सब हुआ वट एवर, आपके साथ ये बाउंसर जाएगा. बाउंसर लिटरली मसल्ड गाय एंड टेरिफाइंग. मैं दुबला पतला था, मैं बोला मैं क्या करूँगा. बोला ठीक है ओके. आई वेंट देर, आई वेंट टू द सलोन. सलोन में वो मेरे को बोला कि विवेक आई एम, मैं एक रेडबुल खरीद के आ रहा हूँ, तो आप लोग एक है? मैं बोला हाँ मैं लूँगा. वो रेडबुल खरीदने गया, देर वॉज नो प्लान ऑफ रनिंग अवे हमारा, बट एट दैट मोमेंट इट स्ट्रक मी, अरे भाग जा. तो मैंने सलोन के कांच के थ्रू बाहर देखा तो ऑटो खड़ा था, ऑटो स्टैंड था. मैं जैसे ही उठा वो हेयर कट चेयर से कि वो वापस आ गया. बोला मेरा प्लान हो गया फुस. तो उसके बाद में ही सेड विवेक मैं बाथरूम जा रहा हूँ. अब बोला अगर ये नंबर 2 के लिए जा रहा है तो आई एम सेफ. मैं 1-2 मिनट आई रैन आउट ऑफ द सलोन. वो शैम्पू मेरे बाल पे लगा हुआ था, शेविंग क्रीम लगा हुआ था, फट से मुंह धोया. आई रैन एंड जंप्ड इनटू ऑटो. मैंने ऑटो को बोला चला,
बोले कहाँ जाना है, बोला आप चलाओ वो गलियों में लेकर के क्या गलियों में लेकर के। फिर उनका बोला वो क्या रहा है सर आप बताइए, मुझे डर लग रहा है। मैं बोला मुझे ऐसे ऐसे गंदे रिहैब में डाल दिया है, सी हाउ गॉड वर्क्स। ही सेड सर मुझे भी डाल दिया था, ही हिमसेल्फ हैज गॉन थ्रू दैट। ही सेड नहीं आप बिल्कुल चिंता मत करिए, आप बताइए आप कहाँ जाना है। बोला पहले मुझे बता मैं हूँ कहाँ। बोला आप गोरबंदर में। बोला गोरबंदर किधर है, बोला थाने में। बोला मैं तो पुणे में था। बोला नहीं आप थाने में है, माई डॉटर वॉज इन बॉम्बे। मैं बोला आप मुझे जूह लेके चलो। तो बोला सर जूह तो बहुत दूर हो गया गोरबंदर से। मैं बोला जो भी आपका ऑटो का फेयर रहेगा मैं आपको 3 times दूंगा। लकीली माई टी शर्ट वॉज नाइस एंड माई पैंट वॉज नाइस, सो ही अंडरस्टूड दैट आई बिलोंग टू अ डिसेंट फैमिली। मेरे पास फ़ोन नहीं था, मेरे पास चप्पल नहीं थी क्योंकि मैं बिना चप्पल पहने सलोन से भाग गया। अब बोला कि सर बट वो हमको सलोन के सामने से ही जाना पड़ेगा। मैं बोला वहाँ तो वो बाउंसर खड़ा रहेगा। तो मैं उसके ऑटो की डिक्की में छुपा पीछे, एंड देन वी वेंट एंड देन व्हेन आई सैट बैक आई स्टार्टेड क्राइंग, आई स्टार्टेड हाउलिंग। ही हिमसेल्फ वाज शॉक्ड, सर क्या हो गया। मैं बोला मेरे को आपका फ़ोन दे दीजिए प्लीज, मेरे को पापा को फ़ोन करना है। अब क्या अनफॉर्चुनेटली माई फादर अननोन नंबर फ़ोन नहीं उठाते, उनको 10 फ़ोन किए। अच्छा इन लोगों ने मेरे को इतनी दवाइयाँ दे दी थी कि मेरे को नंबर ही याद नहीं था, मेरे को मेरी डॉटर का नंबर याद नहीं था, सिर्फ पापा का नंबर याद था। पापा फ़ोन नहीं उठा रहे। बाय चांस मेरे को स्ट्राइक हो गया कि मेरे फैक्ट्री के मैनेजर का नंबर याद था मुझे। मैंने उसको फ़ोन किया, मैंने उसको बोला पापा को बोलो फ़ोन करें। पापा फ़ोन उठाए, मैं बोला पापा इफ़ यू वॉन्ट मी टू डाई लीव मी और एल्स आई एम आउट ऑफ हियर। बोले वॉट डू यू वॉन्ट, आई सेड यू ट्रांसफर मनी, आई वॉन्ट टू चेक इन टू अ होटल इन बॉम्बे and I want to be left alone for 3 days. He was also very scared. He's thinking ki main drink ke liye paise mang raha hu. First reaction family ka hota hai. To main bola ki aap ek kaam karo, aap meri daughter ke paas paise bhej do, main uske saath rahunga. Somehow I managed to reach my daughter. Then some of the top people in the police know my dad. I said you call them, have my entire stuff, my mobile and everything which is lying in that rehabilitation center delivered to me at my doorstep. Amar कसम से मैं बोल रहा हूँ, मैं वो रिहैब सेंटर को बंद कराना चाहता हूँ। 18 साल के बच्चों को बैट से मारा जाता है। आई एम नॉट टेकिंग नेम बट व्हेन द टाइम कम्स आई विल हैव देम शट। हाउ डेयर यू हिट मी विद अ बैट, क्रिकेट बैट से मारा गया। 18 साल के बच्चे को न्यूड करके मारा गया क्यों? 16 साल के बच्चे को डांस कराते हैं नंगा, ये रिहैबिलिटेशन सेंटर है? व्हाट इज दिस, व्हाट रबिश इज दिस? मैंने अपनी आंखों से देखा एंड द ओनर इज ड्राइविंग अ BMW. हाउ इज दिस हैपनिंग इन आवर कंट्री? फैमिली को डरा दिया तो मुझे घर नहीं आ सकते, सोसाइटी ने मुझे धुतकार दिया कि ये तो नशेबाज है, ये तो बेवड़ा है, इसको तो फेंक दो। तो मुझे आपने एक मतलब यू माइट एज वेल किल मी यार, मैं शराब पी के मर के बेटर रहता हूँ। क्यों कर रहे हो आप ये? और गवर्नमेंट, व्हाट इज द गवर्नमेंट डूइंग? वो ग्वालियर के रिहैब वाले का क्या हुआ है? क्या हुआ उसकी गति मुक्ति हुई क्या, वो जेल गया क्या? यूसुफ मर्चेंट का क्या होगा? 15 साल लगेंगे उसको जेल में डालने के लिए, जो 13 साल की लड़की का उसने रेप किया उसकी तो ज़िंदगी पूरी बर्बाद कर दी उसने, तो क्यों? मेरे को बांध करके रखा, देयर वाज़ अ बॉय हु यूरिनेटेड ऑन मी, व्हाई एम आई सब्जेक्ट टू ऑल दिस? एंड नन ऑफ माई फैमिली मेंबर्स नो, एंड व्हेन दे कम टू नो दीज पीपल टेल देम दैट आई एम लाइंग, एंड क्योंकि मैंने 1000 झूठ बोले तो मेरा कोई बात मानेगा ही नहीं। घर वाले यही सोचते कि ये निकलना चाहता है, पीना चाहता है। एग्जैक्टली वही डर को इन लोग फ्यूल करते हैं। मेरे फादर को ये बोलते हैं ये बाहर निकलेगा ये पिएगा, मेरे फादर क्या करें? अगर बाहर निकलूंगा और मैं पीऊंगा मैं मर जाऊंगा, उससे बेटर है कि पढ़े रहो रिहैब में। ये क्या सिस्टम है? टू ऑल माई व्यूअर्स आई एम टेलिंग यू, प्लीज डू नॉट सेंड योर लव्ड वन टू अ रिहैबिलिटेशन सेंटर एट ऑल, बिल्कुल मत भेजिए, क्योंकि ना वो रिहैब सेंटर में क्योर है और ना ही आपके बच्चे को कुछ मिलने वाला है। वो जब वहाँ से बाहर निकलेगा मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, वो 4 गुना ज़्यादा पिएगा, 4 गुना ज़्यादा पिएगा।
Because of the trauma that he has got. Because out of revenge. He will take revenge from you. Because aapne usko dala hai. Wo revenge mein piyega. और आप और पैसे देते रहिए और उसको रिहैब में डालते रहिए, वो आप उसका जीवन खत्म करें, उससे बेटर है लेट हिम ड्रिंक एंड डाई, दैट इज बेटर। आई विश्ड टू गॉड कि मैं पी के मर गया होता, बट भगवान को कुछ और था, शायद मेरे लाइफ में कुछ और प्लान था उसका, कि आई गॉट ओके, आई फाइनली गॉट ओके ऑन माई ओन। कृपा फाउंडेशन हेल्प मी टू रियलाइज कि आई हैव अ प्रॉब्लम। फादर जो टॉट मी हाउ टू लव, विच आर टू एसेंशियल इंग्रीडियंट्स फॉर स्टार्टिंग अ रिहैबिलिटेशन प्रोग्राम। नाउ व्हाट आई वांट टू टेल माय व्यूअर्स इज दैट द प्रोग्राम इज वेरी सिंपल। इट इज देर आर 12 स्टेप्स ऑफ अल्कोहलिक एनोनिमस विच वी ऑल फॉलो। वो 12 स्टेप्स आप फैमिली में से कोई भी एक जन या दोस्त में से कोई भी एक जन समझ सकता है और वो अपने लव्ड वंस को करा सकता है। और किसी को ट्रेनिंग चाहिए, मैं ट्रेन कर दूंगा 15 दिन में, मैं आपकी फैमिली में से किसी ना किसी को ट्रेन कर दूंगा हाउ टू हैंडल दैट पर्सन हु इज एडिक्टेड। 15 दिन लगता है और आप अपने घर में ही एक रिहैब सेंटर बना सकते हैं, आपको कहीं भेजने की जरूरत नहीं। यस देयर आर सर्टेन प्रिंसिपल्स व्हिच the person who is addicted has to follow and it has to be voluntary. Koi zor zabardasti karke kisi se aaj tak ke to alcohol chuti nahi, mere experience pe nahi chuti. To hum, main jo program suggest karta hu, kar raha hu, wo ye kar raha hu ki your own house can become a rehabilitation center. You as a father or a son or as a brother can become a counselor. You require a training program of 15 days which I can give. That is all. Everything is possible. There is no need for rehabilitation centers. It's all sham, bogus, money-making, money-mongering, human atrocities center. Hum human trafficking se bhi badtar hai wo. It is as good as human trafficking. Aap puri family ko tehas nehas kar rahe ho. Aap 6 saal apne rehabs mein bitaya, aapne bataya tha. I'm sure you must have been in and out of a lot of रिहैबिलिटेशन सेंटर्स, काफ़ी जगह आपको भेजा गया होगा, राइट? तो आपने एक एक्सपीरियंस शेयर किया कि आपको बैट से मारा या जो किसी लड़के को दे वो आस्किंग हिम टू डांस इन वुड एंड समबडी यूरिनेटेड ऑन यू। नाउ एंड यू हैव आल्सो स्पोक अबाउट, यू हैव आल्सो स्पोकन अबाउट कृपा फाउंडेशन, सो यू हैव सीन बोथ द गुड एंड द बैड। नाउ जो एक मैं आपसे चाहूँगा कि आपने, इफ यू कैन टेल अस अनदर इंसिडेंट, some another incident which happened, unfortunate incident that happened with you at rehab, if you can recall, because jo ye program dekh bhi rahe hain, I want them to understand that, you know, uske baad hum log Kripa Foundation ki bhi baat karenge ki wahan pe kya hua aur wahan pe kis tarike Kripa se Kripa Foundation ka program is a beautiful program of meditation with counseling and certain ek routine mein life lane ki, एक शेड्यूल से चलने का, एक डिसिप्लिन बनाने का तरीका आपको बताते हैं, विच इज वेरी गुड। द ओनली थिंग व्हाट आई फेल्ट वाज लैकिंग इन कृपा फाउंडेशन दैट द टारगेट फॉर कृपा फाउंडेशन इज लोअर मिडिल। अब मेरी लाइफस्टाइल के अनुसार जो दूसरे रिहैब सेंटर्स हैं दे आर क्रेजीली एक्सपेंसिव, मतलब 5-5 लाख रुपये महीना इज द रेंज। कृपा फाउंडेशन चार्जेस समथिंग लाइक 30-40,000 रुपीज अ मंथ एंड द अदर ऑप्शन इज 5 लाख रुपए, तो द गैप इज टू मच। डोंट यू थिंक इट इज वेरी क्रेजी दैट यू नो, बिकॉज फॉर अ प्रॉब्लम एज बिग एज एडिक्शन विच इज लिटरली ईटिंग अप आवर सोसाइटी, देयर हैज टू बी एन अफोर्डेबल एंड अ गुड ऑप्शन। आई एम गिविंग दैट ऑप्शन, यू डोंट गो टू अ रिहैब, इट इज नॉट अ, इट इज़ नॉट अ प्रॉब्लम, इट इज़ नॉट अ प्रॉब्लम। अरे आप ये सोचो, आप अपनी फैमिली के रिसोर्सेज बचा रहे हो, आप उस पर्सन की लाइफ बचा रहे हो, आप अपनी फैमिली के रेपुटेशन रिस्टोर कर सकते हो, आप एडिक्शन से बाहर निकाल सकते हो, आप खुद कर सकते हो। उसके लिए किसी ट्रेंड
साइकोलॉजिस्ट साइकियाट्रिस्ट की जरूरत नहीं है। आपको क्या लगता है किस तरीके से रेगुलर, आपने कहा कि बहुत सारे एट्रोसिटीज होती है, हम रिपोर्ट्स भी पढ़ते हैं काफ़ी सारे, हर साल में दो चार बार ऐसे कोई रिपोर्ट्स दिखते ही है, आपको क्या लगता है कि आपके पास कितना टाइम है? अब दो चार हर रिहैब सेंटर में हर दिन अब्यूज़ हो रहा है, दैट इज थाउजेंड्स। आप दो चार रिपोर्ट की बात कर रहे हो, हजार। यू आर अ मीडिया ग्रुप, आपको एक ही काम रह गया कि आप रिहैब सेंटर के पीछे पड़े रहो और वहाँ के एट्रोसिटीज को रिपोर्ट करते रहो। नो, यू आर बिजी डीलिंग विद वर्ल्ड इश्यूज ऑल्सो, आप कितना कर सकते हो? आप और स्टोरी बोरिंग हो जाती है। गवर्नमेंट हैज़ टू इंटरवीन। मैं एक रिहैब में था इन पूना, आई डोंट वॉन्ट टू टेक द नेम बिकॉज दैट विल बी अनप्रोफेशनल। वहाँ पे मैं ढाई महीना था, मैंने एक आदमी को अब्यूज़ होते हुए रोज़ देखा है, और रोज़ हर वार्ड में चार पांच लोगों का अब्यूज़ होता है, तो रोज़ की तारीख में उस सेंटर में 20-25 लोगों पे अब्यूज़ हो जाता है। नशा मुक्ति केंद्र क्या है? नशा मुक्ति केंद्र, चलिए लेके चलता हूँ आपको, मैं पूछता हूँ उनसे, वो जो BMW में घूम रहे हैं, कि कहाँ से BMW आई भैया, मेरे बाप के खून से ना, और आपने रिहैबिलिटेट किया मुझे, क्या किया? मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं कि मेरे फादर ने इतना रुपया दिया, बट मेरे को रिहैबिलिटेट तो करो। आप रिहैबिलिटेट भी नहीं कर रहे और आप पैसे भी ले रहे, ये कौन सा प्रोसीजर है? Why am I so aghast? Is that there is nobody who talks about it. I am talking about it so openly today without any shame, guilt or any inhibition because I don't want somebody else to suffer like I have suffered. I'll tell you what is the program. You keep your loved one in your house. आप उसके finances cut कर दो, आप उसको घर में रखो। अगर आपको किसी ट्रेंड काउंसलर की ज़रूरत है, ऑन आवर बेसिस मिलते हैं अच्छे काउंसलर्स। उसकी जो भी गिले शिकवे हैं, सी व्हाई इज ही ड्रिंकिंग, लेट्स गेट डाउन टू दैट, कि जब उसको मालूम है कि ये जहर है, ये मुझे प्रॉब्लम दे रहा है, क्यों? बिकॉज उसके लाइफ में कुछ चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं हो रही। वो अल्कोहल पी के फॉर अ टेम्प्रेरी पीरियड वो प्रॉब्लम को भूल जा रहा है। यही होता है ना नशे में, जब अल्कोहल निकलती है तो सारे प्रॉब्लम्स रियल हो जाते हैं, और वो रियल प्रॉब्लम्स को डील नहीं कर पा रहा है, इसके लिए वो वापस अल्कोहल पीता है, विच इज़ अ विशियस साइकिल। शराब शरीर से 72 घंटे में मैक्सिमम निकल जाता है। येस, देर इज़ अ पीरियड ऑफ डिटॉक्सिफिकेशन, देर इज़ अ पीरियड अंडर विच ही हैज़ टू बी अंडर मेडिकल सुपरविजन, विच इज़ एट द टॉप मोर नॉट मोर देन 4 डेज। 4 दिन आप उसको एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में रखो, उसके विड्रॉल्स एक डॉक्टर संभाले एक सिंपल से नर्सिंग होम में, उसके बाद आप घर लाइए, मैं ट्रीटमेंट प्रोग्राम देता हूँ। आई एम अनाउंसिंग इट टुडे दैट एज पर योर इनकम टैक्स रिटर्न आई विल चार्ज यू, जिसका जो मन आए वो दे। आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन अर्निंग मनी आउट ऑफ दिस, आई एम ओनली इंटरेस्टिंग इन सस्टेनिंग माई सेल्फ बिकॉज आई हैव लॉस्ट मनी। I've paid through my nose to these rehabilitation centers and they have not given me anything in return. Finally, Nagpur aakar ke, main yahan pe aakar ke phir relapse kiya. To kya hua? Mere father to, matlab my brother also said ki ye to unending hai. Like I have talked with you earlier also, that at some point of time we will appeal to the government to please check these rehab centers. You have to have a regular, there is a rehabilitation council of India, I think so. I don't know what are they doing. It's all politics, it's all money. But people are, there are people like you who are standing up, there is an organization called People Against. हम लोग की कोई सुनता नहीं है हमार. The, see, आज आप, let us say कि आप ये mic बना रहे हो. ये mic एक product है. इसको आपने बनाया, इसको आपने बेचा. 5,000 रुपये में बेचा. ये माइक खराब हो गया, आप मैन्युफैक्चरर के पास वापस जाओगे, बोलोगे ये खराब है, बोलेगा इसमें वारंटी नहीं थी, आई एम सॉरी, क्या हुआ इसका लॉस? 5,000 रुपया। हियर यू आर डीलिंग विद अ ह्यूमन बीइंग, डिफरेंट। आई एम नॉट अ प्रोडक्ट। मेरे इमोशंस पे, मेरे फीलिंग्स पे आप पैसे कमा रहे हो, ये कौन सा प्रोडक्ट है रिहैबिलिटेशन का? आप मेरे फादर के इमोशंस के ऊपर में यू आर प्रेइंग।
यू आर अ सेडिस्टिक पर्सन कि मेरी डॉटर को 3 साल रुलाया आपने, मेरे को पागल घोषित कर दिया। हो कौन आप मेरे को पागल घोषित करने वाले? आई एम नॉट दिस माइक कि मैं खराब हो गया, मेरे को उठा के फेंक दो और 5,000 रुपये का नुकसान हो गया। ये मेरी जिंदगी बर्बाद की है और मेरे फादर ने उसके लिए पैसे दिए मेरी जिंदगी बर्बाद करने के लिए। आज मैं कैसे चालू करूँ? वो रिहैब सेंटर को बोलो मेरे पैसे वापस करें, क्या रिहैबिलिटेशन दिया मुझे? आई हैव स्पेंट मोर मनी ऑन रिहैबिलिटेशन देन ऑन माई अल्कोहल। That is ridiculous. It's laughable. Stop making money on my emotions. You can't make money on my family's feelings. That is torture. That is mental torture. आप world में कहीं ले लो, ऐसा नहीं होता। US में अच्छे से अच्छे rehab है, Switzerland में है, Thailand में है। Nowhere this kind of a system exists. Which exists in our country, unfortunately. तो जब तक के ये rehabilitation does not come under government regulation, my strong appeal, rehabilitation can be done at home. And those who cannot afford it, please don't waste your money. The best counselor for your loved one is you. And there is nothing dramatic about psychology. Your psychology हो गया और psychiatry हो गया, कुछ नहीं। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि हमारी फैमिली खुद टॉर्चर से जा रही है तो उनमें वो शक्ति नहीं रहती है कि वो और टॉलरेट करें। मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ फैमिली को ये समझा रहा हूँ कि अब बहुत तकलीफ से गुजर रहे हो, मैं जानता हूँ हमारे कारण, लेकिन सोल्यूशन आप ही दे सकते हो, आप ही सोल्यूशन हो। आपकी मेरे फादर की हर हर प्रॉब्लम की जड़ मैं ही था, बट सोल्यूशन भी मैं ही था, सोल्यूशन भी मुझे पापा ने ही दिया। तो आप ही अपने लव्ड वंस के सोल्यूशन बन सकते हो, कोई और नहीं, कोई गैर नहीं। सो डोंट ट्रीट योर लव्ड वंस बिकॉज ऑफ द मेंटल टॉर्चर दैट यू हैव गॉन थ्रू। डोंट टॉर्चर हिम, डोंट टेक रिवेंज ऑन हिम। सब्सक्राइब टू नेशन नेक्स्ट यूट्यूब चैनल and press the bell icon to get regular updates from Nation Next. Also like Nation Next Facebook page and follow us on Instagram and Twitter.